तो ये बच्चा दबे पांव आया और गेट को खोलने लगा और मेरी नजर पड़ते ही वो वापस भाग गया। फिर काम करने के बाद मुझे नींद आने लगी तो मैं सोफे पर सो गया। फिर वो बच्चा दोबारा से आया और अंदर से कार उठाकर भाग गया। जब मैं वापस उठा तो गेट खुला था और वहाँ से कुछ मिसिंग था, इसलिए मैं बाहर जाकर सोचने लगा कि आखिर कौन हो सकता है, और तभी वो बच्चा मुझे देखकर वहाँ से भाग गया। अब मुझे उस पर डाउट हो रहा था, इसलिए उसे तो पकड़ना ही होगा। मैंने एक पीवीसी शीट और बजर लिया, बजर को उस पर चिपकाने के बाद एक बैटरी लेकर बजर के पास चिपका दिया। फिर मैंने एक लंबी वायर ली और इन सबके साथ कनेक्शन कर दिया। फिर एक क्लिप लेकर ड्रिल मशीन से उसके अंदर छेद किया और दोनों तरफ दो नट कसने के बाद वायर के दूसरे सिरे को उससे जोड़ दिया। फिर धागे से ऐसा जुगाड़ बनाया और उसे गेट के एक पैनल पर चिपका दिया। फिर मैंने बजर को दीवार पर चिपकाया और वायर को दीवार के सहारे चिपकाते हुए क्लिप को गेट के दूसरे पैनल पर चिपका दिया। फिर गेट बंद करके इसको मैंने क्लिप में फंसा दिया। इस बार जैसे ही बच्चे ने गेट खोला तो बजर बजने लगा और मैंने तुरंत बच्चे को रंगे हाथ पकड़ लिया।